हेलो दोस्तों, आप लोगों को कभी कभी प्रॉब्लम होता है, इस तरह की मोबाइल से आवाज़ निकलती है। ध्यान दीजिए ज़रा। Home screen. Home इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए 1408 status bar item. Phone signal full. मैंने एक Phone वीडियो signal बनाया है। full. इस वीडियो में ध्यान Networks. कीजिएगा। Open सेटिंग को एक बार settings क्लिक करने के button. बाद 2 बार क्लिक कीजिए। 2 बार क्लिक करने के बाद रिसर्च में क्लिक कीजिए। फिर 2 बार क्लिक कीजिए। Search setting. फिर Open एक keyboard. ए लिखिए, A. फिर डबल सी लिखिए, C. फिर ई लिखिए, E. E. सॉरी, E deleted. डबल सी C. ई E. लिखने के बाद इस पे क्लिक कीजिए एक बार, Accessibility. फिर 2 Edition. बार क्लिक कीजिए, Navigate फिर up. टॉक बैक पे Talk क्लिक back कीजिए, on in list 23 items. फिर 2 बार क्लिक कीजिए, Talk फिर back. इसको एक बार क्लिक Tick कीजिए, switch. फिर 2 बार क्लिक कीजिए, Can फिर इसको एक बार off क्लिक button. कीजिए, फिर 2 बार क्लिक Talk कीजिए। back off. इससे आपकी सेटिंग्स सही हो जाएगी और आपका सेट सही तरीके से चलने लगेगी जिस तरह पहले था। कभी कभी इस तरह प्रॉब्लम्स आ जाती है सेट में। इट्स ओके।